السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز بزرگان دین نوجوانان اسلام ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے جس نے ہمیں نویں تراویح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی جہاں تک مجھے یاد ہے گزشتہ سال ہم یہیں تک ہی باجماعت پڑھے تھے ایک دن پہلے تک اللہ کا شکر ہے دو سال کے بعد تیسری تراویح اللہ ہمیں اس انداز میں باجماعت پڑھنے کی توفیق دیا ہے اور اس موقع پر میں دعا کرتا ہوں میرے وہ سارے بھائیوں کے لیے جو ان دو سالوں میں انتقال ہوئے ہیں چاہے وہ اس مسجد کے ہو چاہے وہ کوئی بھی میرا بھائی ہو اللہ عز و جل اس پہ رحم فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ قبر اس کی قبر کو نور سے بھرے اللہ تبارک اس کے گناہوں کو اللہ معاف فرمائے معزز دوستوں نواں پارہ ہے اور اس موقع پر ایک اور دعا بھی میں کر دوں جی ہاں ہم سب کی صحتوں کی اللہ حفاظت فرمائے سب کی اور بالخصوص یہاں کھڑے ہونے والے حضرات کی جو ممبر پہ کھڑے ہوتے ہیں حافظ صاحب ہیں اور میری بھی ٹھیک ہے میں اپنے لیے بھی اللہ سے دعا کر لیتا ہوں اللہ ہم سب کی صحتوں کی اللہ حفاظت فرمائے نواں پارہ پڑھا گیا ہے قال البنو اس پارے کا نام ہے 150 پر نو آیات اس پارے کا حصہ ہیں دو بہت بڑی سورتیں سورۃ الاعراف کی 119 آیتیں اور سورۃ الانفال کی 40 آیتیں اس پارے میں موجود ہیں ماشاءاللہ حساب میں ماہر لوگ ہیں 119 اور 40 آیتیں ملا کر 150 پر 9 آیتیں الحمدللہ ہوتی ہیں اور یہ جو سورۃ الانفال ہے یہ مدنی سورت ہے احکامات سے بھری ہوئی الحمدللہ سورت ہے جہاں تک مضامین ہیں سب سے پہلا مضمون جو ہے بہت بڑے پیغمبر ایک جلیل القدر پیغمبر ہر سال کم و بیش میں نے ان کے بارے میں آپ سے کہا ہے نبیوں میں جنہیں خطیب کا نام دیا گیا ہے بہت اچھی تقریر کرنے والے خطیب الانبیاء اس نبی کا نام ہے حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام ان کے ذکر کے ساتھ یہ پارے کا آغاز ہوتا ہے پہلا ذکر شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے ایک دھمکی قوم نے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو دی میں تھوڑا سا بول کر بات انشاءاللہ آگے لے کر جاتا ہوں نو جماعتیں تھیں شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کو مارنے کے لیے روزانہ کوشش کرتی تھی انہیں قتل کرنے کی انہیں ستانے کی یا کہیں مار کے ان کو پھینک دینے کی سبحان اللہ اس کے باوجود شعیب علیہ الصلوۃ والسلام اکیلے آدمی وہ نو جماعتوں سے مقابلہ کرتے رہے اور دین کا کام کرتے رہے ہمارے ایک عالم یہاں سے دبئی گئے بنگلور کے ایک عالم آل حدیث عالم تھے وہ یہاں سے دبئی گئے دبئی میں ان کو بلایا گیا تھا رمضان کے مہینے کے لیے ذرا جانے میں لیٹ ہو گیا ان سے پہلے مصر سے ایک عالم وہاں آ گئے تو یہ جا کر جو ہے بولے بڑی تمناؤں سے آیا ہوں اس زمانے میں جب دبئی جانا بہت بڑی چیز تھی اور جا کر بھی کام نہیں ہو رہا ہے تو ایک مایوسی سی چھا گئی انہوں نے کہا تین آدمی ایسے ہیں بڑا ستاتے ہیں مجھے کم سے کم اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے شر سے مجھے بچائے آپ مجھے یہاں کام دے دیجئے وہاں کے شیخ نے ان کو کہا شعیب علیہ السلام کو ستانے کے لیے نو جماعتیں تھیں اور وہ جگہ چھوڑ کر نہیں آئے اب تو تمہیں میں ہرگز یہاں نہیں رکھوں گا تمہیں واپس جانا پڑے گا بنگلور کو اور وہ واپس آئے آخری دم تک جاتے رہے مگر اللہ ان کی بھی مغفرت فرمائے شعیب علیہ السلام یہاں سے ان کا ذکر ہوتا ہے پارے کا اس کے بعد میرے بھائیوں سوشل سائنس پڑھنے والے ہسٹری اور بایوگرافی پڑھنے والے سارے میرے بھائیوں سے گزارش ہے تمام قوموں کی تاریخ ساری قوموں کی تاریخ قوم اوپر کیسے اٹھتی ہے اور قوم نیچے کیسے گر جاتی ہے ایک اچھی زبان میں میں اگر کہوں عروج و زوال قوموں کا عروج و زوال آپ نہیں سمجھیں گے اس لفظ کو مگر سمجھنے کی کوشش کیجئے
सारी कौम अगर ऊपर जाती है कैसे जाती है? अल्लाह तबारक व तआला ने नबूवत पर 6 नंबर की आयत सूरह अल आराफ के अंदर, यह हमारी दुखती हुई रग पर अल्लाह ने हाथ रखा है, हमारी दुखती हुई रगों पर कोई भी कौम रहे मेरे भाई, अगर ये आयत के मुताबिक सही है अल्लाह की कसम वो दुनिया में ऊपर जाएगी, अगर इस आयत के मुताबिक वो कौम गलत है तो फिर नेस्त तो नाबूद हो जाएगी, इसलिए कि अल्लाह उसे नेस्त तो नाबूद करेगा। आयत नंबर 90 पर 6 में अल्लाह तबारक व तआला ने खुले लफ्जों में कहा वलो अन्न अहल अल-कुरा आमनु वत्तकौ, अगर कोई भी बस्ती वाले, कोई इसमें रोकथाम नहीं है, कोई भी बस्ती वाले, वलो अन्न अहल अल-कुरा, 1000 साल की तारीख हिंदुस्तान में मुसलमानों की इस आयत की रोशनी में देख लीजिए, 800 साल की तारीख अंदलुस में मुसलमानों की इस आयत की रोशनी में देख लीजिए, अगर मुसलमान ये दो चीजें लेकर हुकूमत करें, जिंदगी गुजारें, अल्लाह का वादा है अल्लाह आसमान और जमीन की बरकतों को खोल देता है। अल्लाह अकबर। वलो अन्न अहल अल-कुरा आमनु, आयत नंबर जी, इधर उधर मत ढूंढो इलाजों को, इलाज कुरान है, कुरान में ढूंढो इलाज को, इंशाअल्लाह ताला आपको इलाज मिलेगा। तीसरी बात, सुभान अल्लाह, आपको ताज्जुब होगा, कुल आयतें कितनी हैं आज की नमाज तरावी में जो हमने सुनी, अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें 69 आयतें, कितनी, 60 पर 9 आयतें सिर्फ एक नबी के बारे में, 150 पर 9 में 103 से लेकर 171 तक, 103 से लेकर 170 पर 1 आयतों तक एक बहुत बड़े पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी के बारे में। मैं एक सवाल आपके हवाले करता हूं, खाली यहां जिक्र नहीं है उनका, पूरे कुरान में सबसे ज्यादा जिस नबी का नाम लिया गया है वो मूसा अलैहिस्सलाम है, वजह क्या है, किस वजह से इनका नाम लिया? आज की नमाज तरावी सुभान अल्लाह 69 आयतें हजरत मूसा के बारे में है, सारा मैं नहीं कहूंगा इसलिए कि ना वक्त साथ देगा मुझे। एक बात, 140 पर 3 नंबर की आयत जो उसमें से है जरूर इंशाल्लाह आपके सामने मैं कहूंगा, फिर 170 पर 2, 170 पर 3, ये दो आयतें ऐसी हैं दुनिया में आने से पहले पहले सारे लोग एक मैदान में जमा थे, सारे लोग, और वो मैदान था अरफात के पास, कहां अरफात के पास, सारी दुनिया की मखलूक वहां जमा थी। इस दुनिया में आने से पहले पहले अल्लाह अज़्ज़ वजल ने सबसे एक वादा लिया है, उस वादे को कहते हैं अहदे अलस्तु, बोलो ना अहदे अलस्तु, कम से कम ये वादा तो जहन में बिठाओ। 173 आयत का नंबर है, इसमें अल्लाह ताला ने ये वादा बताया, सब लेके आए हैं, जितने लोग आज मुखालफत कर रहे हैं, जितने लोग अल्लाह के खिलाफ बातें कर रहे हैं, वो सारे उस मैदान में खड़े। अच्छा एक और बात है, अल्लाह के रसूल ने ये भी कहा वहां जो एक दूसरे को देखे हैं यहां भी देखेंगे, वहां जो एक दूसरे से मिले नहीं दुनिया में भी उनकी मुलाकात नहीं होगी, मैं आपको देखा हूं वहां, आप मुझे देखे हैं, इसीलिए हमारी मुलाकात अल्हम्दुलिल्लाह यहां हो रही है। सारे कुरान मजीद में 172 और 173 सूरह आराफ के अंदर अल्लाह पाक ने यह बात बयान फरमाई है, यह वादा अल्लाह ने पेश किया है। फिर उसके बाद 180 नंबर की आयत है, दुआ जब तुम मांगते हो, अल्लाह कह रहा है अल्लाह के नेक नामों को लाकर दुआ करो, दुआ में बड़ी ताकत आ जाएगी। वलिल्लाहिल अस्मा उल हुस्ना फदउहु बिहा, अल्लाह के बहुत सारे अस्माए हुस्ना हैं, अपनी दुआओं में अस्माए हुस्ना को शामिल करो, तुम्हारी दुआएं कबूल होंगी। आयत नंबर 180 में यह बताया है। आयत नंबर 190 के अंदर बड़ा अच्छा सा किस्सा अल्लाह ने पेश किया है, आदमी को औलाद नहीं होती, 1 साल 2 साल 3 साल 4 साल एक लंबा अरसा गुजर जाता है, इधर की उधर की चौकटें पर आदमी जाता है, फिर अल्लाह तबारक व तआला उसे औलाद अता फरमाता है। 190 नंबर की आयत सूरतुल आराफ के अंदर ये आयत मौजूद है, जब औलाद होती है तो फिर आदमी ये कहता है फलां बाबा के पास गए थे, फलां दरगाह के पास गए थे, उनकी वजह से ये औलाद हुई है, फिर इसको औलाद में शिरक करता है, अल्लाह को छोड़कर किसी और के नाम से इस औलाद को मंसूब करता है। मुझे तो ऐसा लगता है हमारा जमाने की जो चीजें चल रही हैं अल्लाह अज़्ज़ वजल ने कुरान मजीद में उसी को अल्लाह पाक ने बयान फरमाया है। एक आयत करीमा है 199 पर 9 इस आयत का है, कहते हैं इब्ने उसैमीन रहिमहुल्ला, कौन है इब्ने उसैमीन, मैं खड़ गया तो सब खड़ गए, कौन है इब्ने उसैमीन, इब्ने उसैमीन रहिमहुल्ला कहते हैं इस आयत के बारे में, दाइयों को चाहिए जो दीन के रास्ते में दावत दे रहे हैं उन्हें चाहिए कि इस आयत को इमाम बना लें, क्या करें, समझ में नहीं आया,
बिल्कुल बोलो, आया समझ में? नहीं आया? नहीं आया, अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकअल्लाहु खैर। दाइयों को चाहिए कि इस आयत को इमाम बना ले, खुदिल अर्फ वअमुर बिल उर्फ वअरिद अनिल जाहिलीन, 199 आयत का नंबर। खुदिल अर्फ, हमेशा माफ करो, कोई कुछ भी करे तुम्हारे साथ तुम माफ करो। वअमुर बिल उर्फ, और नेकी का काम करते रहो, इन्हें सतारा काम मत छोड़ो। वअमुर बिल उर्फ वअरिद अनिल जाहिलीन, जिंदगी में जाहिल आते रहेंगे, जाहिलों की परवाह मत करो, काम करते रहो। सुभान अल्लाह। आयत नंबर 204, कुरान पढ़ो या घर में कैसेट डालो, या आजकल तो माशाल्लाह यूट्यूब साहब हैं, यूट्यूब साहब में कुरान चलाओ, या फिर कहीं और आप कुरान चलाओ। अदब कुरान का याद रखो, बगैर अदब के आप घर में डाल दिए हैं, कुरान चल रहा है, बातों में मशगूल हैं, आप कैसेट डाल दिए हैं कार के अंदर, कुरान चल रहा है, बातों में मशगूल हैं। 204 नंबर की आयत, सूरतुल आराफ की आयत में अल्लाह पाक ने बता दिया कुरान के आदाब क्या हैं। वइदा कुरियल कुरान, बोलो पढ़ो, वइदा कुरियल कुरान, जब कुरान पढ़ा जाए, फस्तमिऊ लहू, कान लगाकर सुनो। इधर उधर कुरान ऐसे भी देखा गया है, होटलों में कुरान चल रहा है और किसी को कोई गाली भी दे रहा है, कोई किसी को गाली भी दे रहा है, उसे परवाह भी नहीं है, पता नहीं क्या समझ के उसने कुरान डाल लिया है। जब कुरान चले तो कान लगाकर सुनो, एक पहला अदब, ठीक है, ठीक है। वह अंसितु, दूसरा अदब, खामोश रहो, बात मत करो उससे पे। वह इधा कुरियल कुरान फस्तमिउ लहू, वह अंसितु, खामोशी से सुनो, उसमें बीच में गलाटा मत करो। लअल्लकुम तुरहमून, ऐसा करोगे तो तुम पे अल्लाह रहम करेगा। सुभान अल्लाह। इंशाल्लाह आखिरी आयत सूरतुल आराफ की 296, आपने सजदा किया, अल्हम्दुलिल्लाह, किया नहीं किया? आपने सजदा किया। इन्नल लदीना इंद रब्बिक ला यस्तकबिरूना अन इबादतिही व युसब्बिहूनहू व लहू यस्जुदून, जो रब के पास फरिश्ते हैं कभी तकब्बुर नहीं करते, ला यस्तकबिरूना अन इबादतिही, रब की इबादत से कभी वो किबर नहीं करते, तकब्बुर नहीं करते, अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं, सुभान अल्लाह। युसब्बिहूनहू, उसी वक्त जो फरिश्तों का तस्किरा आया, आपने भी अल्हम्दुलिल्लाह सजदा किया। वहां पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे एक बात कही, अला तसुफून कमा तसुफुल मलाइकतु इंद रब्बी, क्या जी तुम ऐसी सफें बनाओगे नमाज में जैसे फरिश्ते अल्लाह के पास सफें बनाते हैं। सहाबा ने कहा फरिश्ते कैसी सफें बनाते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कैसी सफें बनाते हैं फरिश्ते कैसी सफें बनाते हैं, छोड़ देता हूं आपके हवाले। चलो उसके बाद 40 आयतें जो आज पढ़ी गई है मुख्तसर, उसमें 2, 3, 4, ये चार जो आयतें हैं 40 आयतों में, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 सूरह अनफाल की 5 सिफतें फिर अल्लाह ने बयान फरमाई है सच्चे मोमिन की। ये 5 चीजें अगर किसी मोमिन में रहा तो अल्लाह खुद कहता है उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, वो सच्चा मोमिन है। सुभान अल्लाह। फिर जंगे बदर का तस्किरा होता है, आयत नंबर 25 के अंदर अल्लाह पाक ने फरमाया अगर आप लोग बुराई को देखो और बुराई को ना रोको, अल्लाह का जब अजाब आएगा सारे लोग उस अजाब के अंदर शामिल हो जाएंगे। आयत नंबर 30 पर 3 में, यह आखिरी बात है आज की मेरी इंशाअल्लाह ताला, अल्लाह के अजाब को दूर करने के लिए दो बातें अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में बयान फरमाई, वमा कान अल्लाहु लियुअज्जिबहुम व अंत फीहुम, आपके रहते हुए अल्लाह का अजाब नहीं आएगा और लोग जब तक इस्तिग़फ़ार करते रहेंगे अल्लाह का अजाब नहीं आएगा। मैंने एक खुलासा, एक खाका पारा नंबर 9 का आपके सामने रख दिया है। सुभान अल्लाह। क्या भाई इससे आपको फायदा हो रहा है? मैं आपसे पूछ रहा हूं, क्या भाई आपको इससे फायदा हो रहा है? ऐसा जल्दी जल्दी मैं भाग रहा हूं ना बोलते हुए, फायदा हो रहा है आपको? चलिए इसमें से एक दो बातें लेंगे, जरा थोड़ी तफसील उस पर करेंगे और इंशाल्लाह अपने वक्त पर अपनी बात को हम खत्म करेंगे। वो जो दो चीजें हैं किसी भी कौम के अंदर अगर रही वो कौम ऊपर जाती है, अगर वो चीजें नहीं रही तो कौम गिर जाती है। मैं चाहता हूं वो दो चीजें आप भाइयों के सामने इंशाल्लाह पहले बोलूं सरसरी 5 मिनट में, फिर उसके बाद 101:43 मैंने कहा मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो इतनी आयतें हमने पढ़ी हैं, एक आयत मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ पर चढ़ते हैं, 40 दिन वहां गुजारते हैं, अल्लाह से बात करते हैं, अल्लाह को देख कहते हैं कि अल्लाह मैं तुझे देखना चाहता हूं। सुभान अल्लाह, बड़ी प्यारी सी आयत है। क्या हम अल्लाह को देख सकते हैं क्या? इस बात पर मैं आपके सामने इंशाल्लाह, दिल खुश हो जाएगा आपका,
दिल खुश हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला आपका। अल्लाह सुबहान व तआला इस प्यारी रात में, इस बाबरकत रात में अल्लाह ताला उन हदीसों पर अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए, वो हदीसें हमारी नसीब में अल्लाह पाक अता फरमाए। पहले ये सुन लीजिए कुरान मजीद की आयत करीमा है, वलो अन्न अहलिल कुरा, अल्लाह से दुआ कीजिए अल्लाह मुसलमानों को हमेशा ये दो सिफतों से मुत्तसिफ फरमाए। और अगर बस्ती वाले अमनू ईमान लेकर आए, मेरे साथ रहना, क्या करें, जोर से बोलो, ईमान लेकर आए, वत्तको और तकवे की जिंदगी इख्तियार करें, क्या करना है उनको, क्या करना है भाई, ईमान और तकवा। कोई भी कौम, कोई भी कौम ईमान और तकवा लेकर आए, अल्लाह फरमाता है लफतहना अलैहिम बरकातिन मिनस समाई वल अर्ज, उन पर आसमानों और जमीन की बरकतों को हम खोल देते हैं। वलाकिन कज़्ज़बू, लेकिन जब भी लोगों ने तकज़ीब किया, फअख़ज़नाहुम बिमा कानू यक्सिबून, उनके गुनाहों की वजह से हमने बर्बाद किया है। क्या कहता अल्लाह ताला, उनके गुनाहों की वजह से हमने उनको गारत किया है, उनके गुनाहों की वजह से मुसलमानों की पूरी तारीख, पूरी बायोग्राफी अल्लाह पाक ने इसमें बयान फरमा दिया है। मैं आपके सामने कहूं बरकत होती है, क्या जी, बरकत होती है। बरकत किससे बोलते हैं भाई, अरबी जबान का लफ्ज है बरकत। उर्दू में अगर इसका माना करते हैं क्या माना होता है, इसका माना क्या होता है, बरकत का उर्दू माना क्या होता है जी, तफसीर है ना भाई, ये तकरीर नहीं है ना, ये तकरीर नहीं है ना भाई, तफसीर है ना। बरकत का उर्दू माना क्या, अल्लाह ने बरकत का लफ्ज इस्तेमाल किया, बरकत का माना क्या है, बोलो, इजाफत। जज़ाकअल्लाहु खैर, बारकअल्लाहु फीकुम, आपने जो कहा उलमा ने वही लिखा है इसमें, सुभान अल्लाह। बरकत का माना उलमा लिखते हैं अन्नमा व ज़ियादा, सुभान अल्लाह, किसी भी चीज का ज्यादा हो जाना, किसी भी चीज का बढ़ जाना बरकत इसको कहते हैं। आठ आदमी से दस आदमी खाने का खाना अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी जमात को खिला रहे हैं खंदक की जंग में, सारी जमात खाती है और खाना अभी भी मौजूद है, सुभान अल्लाह। एक बकरी में कितने पाव होते हैं, छह या आठ, एक बकरी में कितने पाव होते हैं, छह या आठ जी, ए, नहीं जी सोच के देखो, पांच, कितने होते हैं, पांच होते हैं। एक बकरी में कितने होते हैं, चार, चार पैर एक सहाबी पकाए, एक पैर दिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, आप खा लिए, फिर एक और नबी ने पूछा, एक और दिए, खा लिए एक और, फिर नबी ने पूछा, एक और दिए, एक और खा लिए, फिर नबी ने पूछा, एक और दिए, एक और खा लिए, फिर नबी ने पूछा, कहा अल्लाह के रसूल बकरी में चार ही होते हैं, अल्लाह के रसूल बकरी में चार ही होते हैं। नबी ने कहा अगर तुम ये बोलते नहीं, देते जाते तो वो आते जाते, अगर तुम देते जाते तो वो आते जाते, सुभान अल्लाह। ये भी अल्लाह के रसूल से साबित है, बेहिसाब चीजें। और हजरत ईसा जब आएंगे इंशाल्लाह, एक अनार में 40 आदमी खाएंगे, एक अनार में 40 आदमी खाएंगे इंशाल्लाह, बरकत आएगी। और कई लोगों के हाथ में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला बरकत देता है, बरकत नहीं है बोलकर नहीं, हमारा तस्वुर है। एक नमाज घर में पढ़ते हैं एक है सवाब, आप आकर यहां जमात से पढ़ते हैं 27 दर्जे बढ़ गए, बरकत कितनी हुई, कितनी हुई, 27 दर्जे। जमात जितनी बड़ी होगी सवाब उतना बढ़ जाएगा, जमात जितनी बड़ी होगी। वही नमाज जाकर अगर आप इंशाअल्लाह अल्लाह आपको मुझे लेकर गए, लेकर जाए बैतुल मुकद्दस में पढ़े, कहां तो 500, कितना एक नमाज, बरकत कितनी हुई, मस्जिद नबवी में आ गए कितनी हुई, 1000। हरम पाक में चले गए, हरम मक्की में चले गए कितना, एक नमाज। ईशा की नमाज अगर घर में पढ़ता हूं तो ये कहे, वही ईशा की नमाज अगर मैं हरम मक्की में पढ़ता हूं तो 1,00,000 मुझे मिलता है, ये बरकत है सुभान अल्लाह। ये इबादत में बरकत है, वक्त में बरकत है, लोगों में बरकत है, लोगों में बरकत है। घर में जो कमजोर लोग रहते हैं, जो बड़े ज़ईफ लोग होते हैं, नबी ने कहा उनकी वजह से घरों में बरकत है सुभान अल्लाह, कारोबार में बरकत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, एक हदीस बोलकर बात आगे लेकर जाता हूं, कहीं वक्त में बरकत खत्म ना हो जाए और हमारा वो 143 हमसे रह ना जाए, इसलिए मैं इंशाल्लाह लेकर जाता हूं। कौन कौन इस हदीस पर अमल करेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह मुझे पहले अल्लाह तौफीक दे, अल्लाह मेरे भाइयों को अल्लाह तौफीक अता फरमाए। अल-बय्यान बिल-खियार, मेरा एक सवाल है, अगर अल्लाह बरकत को खत्म कर दे किसी कारोबार से, क्या दुनिया में कोई ताकत है कि उसमें बरकत लेकर आए? आप जहन में रख लिए ना मेरी बात। अब यह हदीस बुखारी में है, यह हदीस मुस्लिम में है। अल-बय्यान बिल-खियार मालम में तफर्रका, दो कारोबार करने वाले अल्लाह उसमें बरकत देता है जब तक कि वो दो काम करना, हमेशा सच बोलना और चीज खोल के बयान कर देना, छुपाना नहीं। हमारे लोग माशाल्लाह सच तो बोलते हैं
मगर खोलते नहीं चीज को, लिपापोती करते हैं। क्या करते हैं? हाय भाई होना तो लो, नहीं तो जाओ, खुल को बोलो नहीं ये ऐसी ही है, मैंने इसको तैयार किया है, ये खराब हो गई थी मैंने इसको तैयार किया है, खुल के वाजे करो इसको। क्या बोलते हैं? तबईन। क्या बोलते हैं? तबईन। वाजे करके चीज को सामने रखो। तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया इन दोनों की तिजारत में अल्लाह बरकत देता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इंशाल्लाह ये हमारी शान थी, ये हिंदुस्तान की पहली मस्जिद, याद रखो जी नौजवानों, हिंदुस्तान की पहली मस्जिद हिंदुओं ने मुसलमानों को बना के दिया है। आपको ताज्जुब होगा, हिंदुस्तान की पहली मस्जिद सरेमान मास्क जो आज केरल के अंदर मौजूद है, हमारी तिजारत इतनी अच्छी थी, सहाबा यहां आते थे, इतना सच बोलते थे, उनको देखकर लोगों ने कहा तुम्हें चाहिए क्या, तुम्हें नमाज पढ़ने के लिए जगह चाहिए, हम बना के देंगे। पहली मस्जिद गैर मुस्लिमों ने मुसलमानों को हमारे अखलाक की वजह से, हमारी तिजारत की वजह से बनाकर दिया है। ये दो चीजें अगर हट गई, क्या हट गया? सच्चाई हट गई, और क्या हट गई? दूसरी चीज क्या हट गई? खुल के बोलने का हट गया, छुपा छुपा के बेचने का, तबीन हट गई। मुहिकत बरकतु बैहिमा, अल्लाह उन दोनों की बरकत को खत्म कर देता है। जब अल्लाह खत्म कर देता है कभी जिंदगी में बरकत नहीं आएगी। बाकी कुछ बरकत के बारे में पारा नंबर 12 के लिए लगता हूं रखता हूं। पहली आयत करीमा है वो आयत जो मैंने कहा, इंशाल्लाह ये आज की आखिरी बात होगी वक्त की किल्लत की बुनियाद पर इंशाल्लाह ताला, कि मूसा अलैहिस्सलाम, जरा एक 5 मिनट मेरा साथ दे इंशाल्लाह, आप साथ दे रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में है, मगर उसमें मैं और आप भी हैं इंशाल्लाह, मैं और आप भी हैं। ये रात बरकत वाली है, ये रात बरकत वाली है, रमजान का महीना बरकत वाला है। सुभान अल्लाह। वलम्मा जाअ मूसा लिमीकातिना वकल्लमहु रब्बु, एक लफ्ज सुनो मेरा, जब मूसा आए हमारे वक्ते मुकर्ररा पर, अल्लाह कह रहा है वकल्लमहु रब्बु, रब ने उनसे बात किया। कैसा है लफ्ज? मूसा ने रब से बात किया नहीं, रब ने मूसा से बात किया। तो मूसा ने कहा काला रब्बी अरिनी अंजुर इलैक, ऐ मेरे रब, बात आवाज तो आ रही है लेकिन मैं तुझे देखना चाहता हूं, मैं तुझे अंजुर इलैक। قال لن تراني, अल्लाह ने कहा तू हरगिज मुझे देख नहीं सकता। अल्लाह का जवाब है ये, क्या तू हरगिज मुझे देख नहीं सकता? ولكن انظر الى الجبل, लेकिन एक काम कर रहा है मूसा, अल्लाह कह रहा है मूसा अलैहिस्सलाम से, पहाड़ को देखो। فإن استقر مكانه فسوف تراني, अगर पहाड़ मेरी तजल्ली को बर्दाश्त कर गया तो तुम मुझे देख सकते हो। فسوف تراني فلما تجلى ربه للجبل, जब अल्लाह ने अपनी तजल्ली पहाड़ पर फरमाई, जालहु दक्का, पहाड़ टुकड़े टुकड़े रेजा रेजा हो गया, वह खर्र मूसा सईका, मूसा बेहोश होकर गिर गए। फलम्मा अफाक, जब होश से वापस आए मूसा अलैहिस्सलाम को इफाका हुआ, कौन सुबहानक, मूसा ने कहा तेरी जात पाक है अल्लाह, तुब तू इलैक, मैं तौबा करता हूं जो सवाल मैंने किया है, वह अना अव्वलुल मोमिनीन, और मैं पहले मुसलमानों में से हूं, मोमिनों में से। अल्लाह को देखना, क्या है आयत में? दीदार ए इलाही। क्या लफ्ज है? क्या लफ्ज है? दीदार ए इलाही। सही मुस्लिम की एक हदीस है अल्लाह अज़्ज़ वजल के दीदार के बारे में, हजरत अबू मूसा अशअरी रजी अल्लाह तआला, बस एक एक चीज जहन में रखो, बड़ी काम आएगी ये चीज आपको इंशाअल्लाह। हजरत अबू मूसा अशअरी कहते हैं قال قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع, अल्लाह के रसूल हमारे बीच में खड़े हुए, चार बातें नबी ने बताई। कितनी? चार बातें। पहली बात, इन अल्लाह ला यनम वला यंबगी लहू अन यनम, अल्लाह कभी सोता नहीं है और अल्लाह के लिए दुरुस्त भी नहीं है कि वह सोए। एक बात हो गई, ठीक है। दूसरा, यरफाउल किस्त व युख्फिदुहु, तराजू को अल्लाह उठाता भी है और तराजू को नीचे भी करता है। युरफाउ इलैहि अमलुन नहार क़ब्ल अमलिल लैल व अमलुल लैल क़ब्ल अमलिन नहार, सुभान अल्लाह, दिन का अमल अल्लाह के पास रात के अमल से पहले पेश किया जाता है और रात का अमल अल्लाह के पास दिन के अमल से पहले पेश किया जाता है। कितनी बातें हुई? कितनी हुई? तीन। चौथी बात, गौर से सुनना इसे, हिजाब हुआ नूर, अल्लाह के आगे जो पर्दा है वो नूर है। क्या है? नूर है। लौ कशफहु, अगर वो पर्दा अल्लाह हटा दे, खाली पर्दा अल्लाह हटा दे, लअहरकत सुबहात वजहिही मन तहा इलैहि बसरुहु मिन खल्क़िही, जहां तक वो अगर उसकी शुआएं जाएंगी सब जल के राख हो जाएगा। सुभान अल्लाह जी। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा कहते हैं, क्या कोई शख्स सूरज को देख सकता है? बोलो भाई, सूरज को देख सकता है? सूरज में जितना नूर है
अल्लाह के एक पर्दे में 70 गुना ज्यादा नूर है। जब इन आंखों में ये छोटी मोटी आंखें तो सी ये छोटी मोटी आंखों में अल्लाह की बनाई हुई एक मखलूक सूरज को देखने की ताकत नहीं है तो पर्दे को कहां से देख सकता है, और जब पर्दे को देखने की ताकत नहीं तो फिर अल्लाह सुभानहू तआला का दीदार, ये बड़ी नियामत है। ये क्या है? ये बड़ी नियामत काफिरों को कभी मिलेगी ही नहीं, नियामत ये कभी नहीं मिलेगी नियामत। अब आगे आइए, मेरे लिए आप दुआ करेंगे, मैं आपके लिए दुआ करूंगा इंशाल्लाह। कयामत में हर मोमिन अल्लाह को देखेगा, जोर से, और जन्नत में हर मोमिन अल्लाह को देखेगा इंशाल्लाह। यही हदीस है जो मेरे और आपके दिल के करीब है, मुस्लिम की हदीस है। अल्लाह से मैं दुआ करता हूं अल्लाह हम सबको ये चीज अल्लाह अता फरमाए जो मैं हदीस पढ़ने जा रहा हूं। अल्लाह हमारे वालिदैन को, हमारे बुजुर्गों को, उम्मत के हर आदमी को अल्लाह ये अता फरमाए। अल्लाह से दुआ कर लीजिए। सुहेब रूमी कहते हैं अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इदा दखल अहलुल जन्ना अल जन्ना, जन्नती जन्नत में चले गए, قال يقول الله تبارك وتعالى تريدون شيئا نزيدكم, अल्लाह आकर जन्नतियों से कहेगा कोई और मजीद चीज चाहिए क्या? क्या सवाल करेगा? कोई चीज तुमको एक्स्ट्रा चाहिए जन्नत में जाने के बाद? फयकुलून, जन्नती कहेंगे कुछ अल्लाह ताला के जो एहसानात हैं, अलम तुबियद वजूहना, अल्लाह तूने हमारे चेहरों को माशाल्लाह, कयामत के रोज जो नेक लोग होंगे उनके चेहरे सफेद होंगे, खूबसूरत होंगे, हमारे चेहरों को तूने मुनव्वर बनाया। अलम तुदखिलना अल जन्ना, अल्लाह तबारक व तआला क्या तूने हमें जन्नत में दाखिल आता नहीं फरमाया? अल्लाह क्या तूने हमें जहन्नम से नहीं बचाया? तीन बातें जन्नती कहेंगे, कितनी? तीन बातें। फिर अल्लाह अज़्ज़ व जल सुभान अल्लाह फयक्षिफुल हिजाब, अल्लाह पर्दा हटाएगा अपने से, क्या करेगा? पर्दा हटाएगा। फमा उतू शैया, मेरे साथ पढ़ो ये लफ्ज बोलो, फमा उतू शैयन अहब इलैहिम मिनन नज़र इला रब्बिहिम अज़्ज़ व जल, सुभान अल्लाह, कोई चीज उनके पास जन्नत भी अल्लाह को देखने से बड़ी नहीं रहेगी। सुभान अल्लाह को देखने के बाद जन्नत भी उनके सामने छोटी नजर आएगी। हमारा रब उतना बड़ा है, उतना खूबसूरत है, सुभान अल्लाह। सोच के देखिए, अल्लाह मुझे और आपको अपना दीदार कराए, अल्लाह मुझे और आपको जन्नत में अपना दीदार कराए, बहुत बड़ी बात है। और ये मुबारक रात में हम अल्लाह से दुआ करते हैं। आखिरी बात आज के दरस की मैं कहकर बात खत्म कर दूंगा, अमल इंशाल्लाह हम करेंगे, इंशाल्लाह पूछूंगा नहीं, हम करेंगे। नबी बैठे हैं, जरीर इब्ने अब्दुल्ला बजली इसके रावी हैं, बुखारी मुस्लिम दोनों में हदीस मौजूद है। अब भाइयों से ऐसे ही मैं पूछ लेता हूं, अगर एक नौजवान ने मुझसे कहा आप अहद लेते हैं, मुझे डर लगता है। जी हाँ, मुझे डर लगता है। अल्लाह हमारे डर को कायम रखे, अल्लाह के लिए सिर्फ, अल्लाह के सिवा किसी से अल्लाह ताला हमें न डराए, सुभान अल्लाह। जरीर बिन अब्दुल्ला कहते हैं कुन्ना इंद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम नबी के पास बैठे थे, फनदरा इलल कमर, ये मेरी आखिरी बात है आज की दरस की इंशाल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद की तरफ देखा। कहां? थक तो नहीं गए आप लोग? मुझे लग रहा थक गए हैं, बात खत्म करता हूं मैं, थक गए हैं, मुझे ऐसा लग रहा डल हो गए हैं आप लोग, मेरी बैटरी तो चार्ज है जी। क्या बोलते हैं, बात खत्म करेंगे इंशाल्लाह? अल्लाह अमल की तौफीक दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद की तरफ देखा, लैलतुल बद्र, चौदहवीं रात का चांद, कौन सा? चौदहवीं रात का चांद। फकाल इन्नकुम सतरूना रब्बकुम कमा तरूना हादल कमर, नबी ने कहा सहाबा से जो बैठे थे, जैसे तुम इस चांद को देख रहे हो वैसे ही तुम अपने रब को देखोगे। नबी ने सहाबा से कहा, अभी बात खत्म नहीं हुई, तुम अपने रब को ला तुदामुना फी रुयती ही, जरा भी शक नहीं होगा देखने में, क्लियर देखोगे अल्लाह को एकदम। बस तुम्हें दो काम करना है जिंदगी, अगर कंटिन्यू जिंदगी में ये दो काम तुम बाकी रखे तो तुम अल्लाह अज़्ज़ वजल का दीदार करोगे, उसमें कोई डाउट नहीं है। सुभान अल्लाह, क्या है दो काम? उलमा को मैं छोड़ देता हूं, वो दो काम कौन से हैं जिसे करेंगे तो बगैर शक के हम इंशाल्लाह अल्लाह का दीदार करेंगे? जी, मिन अस्हाबिल यमीन, सीधे हाथ वाले, शिर्क नहीं करना। चलो बारकल्ला, इधर से जल्दी जल्दी बोलो, ईमान और तकवा, चलो जजाकल्ला खैर, इधर से भाई, यह हदीस बुखारी मुस्लिम में है, ठीक है? आपको जब मैं जवाब दूंगा, अरे ये क्या बोलेंगे आप, जब मैं जवाब दूंगा ऐसा ही बोल दिया था तो उठ को चले आते तुम्हें और भूल भी जाते। इधर से शिर्क और तौहीद, इधर ईमान और तकवा, इधर से बोल तभी का तुम बोल डालो ना, सदाकत, सच्चाई। चलिए अब हदीस पढ़ू, जी आप कुछ बोलो।
अल्लाह का खौफ, सुभान अल्लाह। अब अल्लाह के रसूल ने जवाब दिया कि अगर तुम ये दो काम कर लोगे तो तुम अल्लाह को देखोगे, सुभान अल्लाह। ये नबी का जवाब सुन लीजिए, जहन में बिठा लीजिए इंशाल्लाह, ठीक है। अब इसकी अहमियत होगी तुम्हारे पास, अब होगी। अल्लाह के रसूल का लफ्ज है, फइन इस्ततअतुम अल्ला तुग़लबू अला सलातिन क़ब्ल तुलूइ शम्स व क़ब्ल ग़ुरूबिहा फ़अलू। सूरज निकलने से पहले की जो नमाज है और सूरज गुरूब होने से पहले की जो नमाज है, कैसा लफ्ज है, कैसा लफ्ज है? सूरज निकलने से पहले की जो नमाज है और सूरज गुरूब होने की पहले जो नमाज है, कौन सी? मगरिब और ईशा, मगरिब और ईशा, फजर और असर, माशाल्लाह। नबी कहते हैं इसकी पाबंदी करो, फजर की पाबंदी करो और असर की पाबंदी करो। ये दोनों नमाजों की पाबंदी का सवाब यह है कि तुम्हें अल्लाह का दीदार मिलेगा, सुभान अल्लाह। अल्लाह हमें सारी नमाजों की अल्लाह पाबंदी की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह बीमारों को शिफाए आजिला कामिल अता फरमाए, इस्लाम और मुसलमानों को अल्लाह इज्जत अता फरमाए, दुश्मनों के लिए अल्लाह काफी हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें सही अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला अपने दीदार से अल्लाह हमें मुशर्रफ करे। आमीन। व सल्लल्लाहु अलैल नबी अल करीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।